हेलो दोस्तों, ये तेल है। अब ये वो आलू कुंदरू, क्या बोलते कुंदरू, ये कंकड़ आलू चना, ये सब्जी होगा जी। प्याज और डाला, प्याज से भाजते रहने का, थोड़ा कलर लाल हो जाएगा था ना। ये हम लोग काट के रखा था, ये कांकड़ आलू, ये सिया के रखा था। सब सब कुछ है मिक्स है, इसका सब्जी आज बनाने का है। इसका सब मार्केट, कांकड़ मार्केट से लाया हो गया है। मिर्ची गुण भी, ये मिर्ची है। ये भी अदरक लहसुन प्याज सब कुछ मिक्स है, ग्राइंडर किया है। कलर आने लगा, अभी हो गया है। और टमाटो डाल लेंगे, टमाटो ये वाला काट के रखा था, टमाटो डाल दिया। 2-3 मिनट ढक्कन ढक्कन ढक देने का, तो पक गया टमाटो। नमक अभी डालने का 1 चम्मच। हो गया है अभी, हो गया है अभी। वो सब्जी डालने का, उधर वाला सब्जी उधर डालने का, वो वाला सब्जी अभी उधर डालने का। कंकड़ कंकड़ भजा आलू का साथ, आलू कंकड़ चना सब मिक्स सब है। मटर चना, आलू मटर चना कंकड़, और इसे ढक के देने का, बाद में ढक देने का, और फिर पक जाएगा। अभी ढक्कन ढक देने का, बस 20 मिनट ढक के रखने का। अभी कैसा है देखने का, कैसा हो गया देखो। अभी इसको ढकते रहने का, नहीं जैसे कभी लग जाएगा, जल जाएगा। और पानी डालने का हो गया, पूरा पानी, और पानी डाल देने का। उसको फिर ढक देने का, सही से सही पक जाएगा। ढक देने का, देखते हैं अभी कैसा है हमारा सब्जी कुंदरू का। आज टकाटक हो गया, हला गया टिक सिजवा हो गया लगता है ना, हो गया। अब ये ब्रेड डाल देते हैं, ये ब्रेड तब पकाया है, अभी हो गया है। अभी बंद कर देते हैं, वही खाना का शुरू करेगी। ये कांकड़ आलू मटर चना, ये ये कांकड़ है, ये आलू है, मटर है, ये करेला है, ये मिर्ची,
अभी शुरू कर। ये है चावल राइस, इसको दस ऐसा कर देने का, पूरा बूटा खा जाने का। ये तरकारी है, ये तरकारी, ये भजा, करला भजा, ये करला भजा सूखा चावल है। हाँ करो, पूरा मस्त ब्यूटीफुल। खाने का हो तो आ जाओ, जा सर होता जा। हेलो, मेरा सब्जी अच्छा लग रहा है तो आ जाने का, मैं बना दूंगा, कोई टेंशन नहीं दोस्तों। मेरा खाना अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब लाइक थोड़ा मेरा बढ़ा देने का। तो मेरा खाना अच्छा लगे तो आ जाने का, कोई बुरा भाव नहीं, आ जाने का फ्रेंड दोस्तों, यूट्यूब जितना यूट्यूबर वाले आ जाने का। चलो दोस्तों, ये सब पूरा हो गया, ये भी सब खत्म होगी, अभी खाली पूरा हो गया। वीडियो अच्छा लगता तो लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का दोस्तों, हो गया।